ऑडिटॉन 18 इंच 2000 वॉट स्पीकर ये नाम नहीं, दहशत का दूसरा नाम है। जहाँ बजता है माहौल जमा देता है। जब यह रोड शो पर उतरता है तो सामने वाले इसके सामने खड़ा होने से खौफ खाते हैं, क्योंकि ये वो आवाज है जो तहलका मचा देती है, सामने वाले को पानी तक मांगने का मौका नहीं देती। ये चट्टान की तरह मजबूत है, इसका अटूट विश्वास आपको कभी निराश नहीं होने देगा। ये क्वालिटी ऐसी है जो हर जंग जीत ले। आइए सुनते हैं इसकी टेस्टिंग। टीजी कोबरा बकसपुरा किंग। ऑडिटॉन 18 इंच तबाही का दूसरा नाम है। ये तो आवाज का सिकंदर है। जब बजता है तो हर धड़कन को अपनी लय पर नचाता है और हर दिल में जोश भर देता है। कंपटीशन में इसकी गर्जना ऐसी कि धरती डोल उठे और दीवारें कांप जाए। हर चुनौती को धूल चटा दे और कंपटीशन में सबको पीछे छोड़ दे। इसकी क्रिस्टल क्लियर आवाज और गहरी बास का कोई तोड़ नहीं। यह हर महफिल में जान डाल देता है और सुनने वालों को मंत्रमुग्ध कर देता है। प्रोफेशनल्स की पहली पसंद, क्योंकि ये भरोसे का प्रतीक है। ये आपको कभी धोखा नहीं देगा। ऑडियो ट्यून द ओरिजिनल बेस।